वेलकम बैक दोस्तों, स्वागत है फिर से एक बार आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों गाड़ी है हमारे पास यामाहा एफजेड वर्जन 3.0। और अभी जो है इसका ऑयल चेंज करना है। तो ऑयल चेंज करने के लिए सिंपल मेथड है दोस्तों। इसे बस जो है हमें रिंग स्पैनर। तो दोस्तों हमारे आजू बाजू से जो है वो नॉइज़ का इश्यू रहा था, इसलिए मैंने नॉइज़ को बंद कर दिया था। तो नीचे का दोस्तों नट खोलने के बाद जो है इस तरीके से ऑयल दोस्तों ड्रेन होने देते हैं हम पूरी तरीके से। मैंने वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड किया है, नहीं तो ये थोड़ा लॉन्ग हो जाता। और ऑयल चेंजिंग की प्रोसेस है, इसके लिए मैंने शॉर्ट में ले लिया। सो इसके बाद हम क्या करेंगे, इसके ऊपर जो ऑयल फिलिंग के लिए दोस्तों एक गेज होता है, इस गेज को हम बाहर निकालते हैं, इसे हम डिप स्टिक बोलते हैं। तो इस डिप स्टिक को हम बाहर निकालेंगे, ये देखिए प्लायर की मदद से इसे निकाला गया। और इस तरीके से अब हम यहाँ से ऑयल फिलअप करेंगे। तो चलो दोस्तों फटाफट से ऑयल को जो है फिलअप कर देते हैं। और दोस्तों साथ ही साथ में गाड़ी में और एक प्रॉब्लम था। गाड़ी के रियर साइड से शॉक एब्सॉर्बर में से एक दोस्तों नॉइज़ आ रही थी, डेंजर चक चक करके दोस्तों कोई साउंड थी। तो साउंड दोस्तों इसके शॉक एब्सॉर्बर में जो दोस्तों रॉड होता है जो कि ऊपर नीचे होता है, वो रॉड का दोस्तों नॉइज़ था। तो उसमें भी हमने ऑयल डाल के उस नॉइज़ को भी ख़त्म कर दिया। मैंने वीडियो में आगे एक्सप्लेन किया है, वीडियो को पूरा एंड तक वॉच करिए। साथ ही में लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब का दोस्तों बटन भी जो है वो प्रेस करिए। और इसी तरीके से हमें सपोर्ट भी करते रहिए, क्योंकि आपका सपोर्ट जो है वो हमें ज़रूरी है, जो कि हमें उत्तेजित करता है इस तरीके के और भी तरीके के वीडियोज़ बनाने में। तो दोस्तों इस तरीके से कुछ इसकी ऑयल चेंजिंग की दोस्तों प्रोसेस होती है। तो अभी फ्रेंड्स यहाँ पे मैं होम पे हूँ, इसके लिए उतने कुछ टूल्स मेरे पास स्पेशल वगैरह अवेलेबल नहीं है, वरना हम इसे सही से और अच्छी तरीके से डाल के आपको बताते थे। लेकिन बस ऑयल चेंजिंग प्रोसेस में इसका इतना ही है। और एक मेजर दोस्तों इसमें प्रॉब्लम थी, प्रॉब्लम छोटी सी थी, मैं आपको दिखाता हूँ अभी। यहाँ पे अभी देख सकते हो, यहाँ पे इसका शॉक एब्सॉर्बर लगा हुआ है। और जैसे ही गाड़ी दोस्तों गड्ढे में जाती थी, यहाँ से एक नॉइज़ आता था, एक अजीब तरीके की साउंड ऐसी थी जैसे कि ये मिट्टी अंदर घिस रही है, इस तरीके से साउंड आती थी, बहुत डेंजर साउंड आती थी। तो अभी वो साउंड को मैंने ख़त्म किया। मैंने क्या किया बताता हूँ। ऑयल ले लिया जला हुआ, और ऑयल इसके अंदर से लुब्रिकेट कर दिया, शॉक ऑब्जर्वर को गोल पूरा राउंड मार दिया, और ये नॉइज़ भी दोस्तों जो है ख़त्म हो गया। तो हमारी ऑयल चेंजिंग की प्रोसेस भी कंप्लीट हो गई और नॉइज़ भी ख़त्म हो गया। दोनों कस्टमर के काम जो है वो कंप्लीट हो चुके हैं। सो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब अवर यूट्यूब चैनल फॉर मोर इंटरेस्टिंग वीडियो रिलेटेड बाइक एंड स्कूटर। सो टेक केयर एंड बाय।